नकल क्रैकिंग कहते हैं, है ना? तो आपने जी। कहा कि ऐसे नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? देखिए, जो नकल क्रैकिंग है या उँगलियाँ चटकाना जिसे कहते हैं कि बार-बार हम यूँ कहते हैं, यूँ करते हैं, हर आम आदमी करता हर है। आम आदमी कर रहा है, तो ये इससे आपके ग्रह खराब होते हैं। तो इसका मतलब है कि आप अपने ग्रहों को थप्पड़ मार रहे हैं। ओके। बेसिकली ऐसा हमारे शास्त्रों में लिखा गया है। तो अपनी कुंडलियों को कभी भी इस तरीके से चटकाना नहीं चाहिए, इस तरीके से यूँ नहीं करना चाहिए। और मैंने देखा कि आजकल तो बहुत सारे वो भी ऐसे लोग हैं तो आपके घर पर आके ऐसे बार-बार आपकी उँगलियाँ चटकाते रहते हैं। जी, जी, जी। तो ऐसा भी आपको नहीं करना चाहिए।